गाइस फाइनली मैं पहुंच गई हूँ वाराणसी और आप सोच रहे होंगे कि मैं यानी जिया चौहान वाराणसी में क्या कर रही हूँ। तो ये एक सस्पेंस है, मैं आपको यहाँ का एक नज़ारा दिखाती हूँ। आइए, मैं अभी फिलहाल एक अच्छे होटल में हूँ और मेरे पीछे से विंडो में टेरेस पे दिखता है 80 घाट। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ, आइए। बहुत प्यारा नज़ारा है, आप लोग देखेंगे तो बस देखते ही रह जाएंगे। ये देखिए, ये पूरा 80 घाट है। ये देखिए, वाव, है ना ब्यूटीफुल। वाव, है ना। आप सोच रहे होंगे कि मैं 80 घाट पे क्या कर रही हूँ, तो ये एक सस्पेंस है और मैं ये सस्पेंस खोलूंगी कल। इसके लिए आपको मेरे साथ बने रहना होगा जिया की दुनिया में। So see you guys. देख सकते हैं जो बोट चला रहे हैं प्यार से। वाव, वो रेड वाला दिख रहा है, वो रेड वाला हमारा होटल है और ये सारे मंदिर है। So guys,